चलो इस गरीबी में यही चूड़ी पहन लेती हूँ। अरे माँ तू पागल हो गई है क्या? इस टायर की कौन चप्पल पहनता? चल फेंक बुढ़िया कहीं की। दोस्तों यार मेरी माँ क्या करने लगती है यार, टायर की कौन चप्पल पहनता है। लेकिन मैं क्या करूँ दोस्तों, आज माँ के लिए एक अच्छी चूड़ी जरूर बनाऊंगा। लेकिन उससे पहले अगर आप भी अपनी माँ से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और जल्दी से इसको पेंट करके माँ को देते हैं। अरे माँ ये लो देखो तुम्हारे लिए कितना अच्छा चूड़ी बनाया है। अरे वाह बेटे, देखूं खोल के। अरे यार तूने तो कमाल कर दिया बेटे, बहुत अच्छा। अरे माँ मुझे लाओ, मैं आपको अभी पहना देता हूँ। लाओ इधर हाथ लाओ। ये लो माँ, देखो कितनी अच्छी लग रही है माँ।